इस मंदिर में मौजूद पत्थरों को थपथपाने से डमरू की आवाज आती है। इस मंदिर का नाम जटोली शिव मंदिर है। यह मंदिर एशिया का सबसे ऊंचा शिव मंदिर है। यह मंदिर हिमाचल के सोलन में स्थित है। दक्षिण द्रविड़ शैली में बने इस मंदिर की ऊंचाई लगभग 111 फुट है। मान्यता है कि पौराणिक काल में भगवान शिव यहाँ आए थे। इस मंदिर को पूरी तरह से तैयार होने में 39 साल का समय लगा था। करोड़ों की लागत से बने इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि इस मंदिर की दीवारों को थपथपाने पर डमरू की आवाज आती है। तो क्या आप कभी गए हैं इस मंदिर में? अगर हाँ तो कमेंट सेक्शन में अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें।